चलिए कुछ गर्मा गर्म बनाते हैं दिल के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूँ शगुन और आप देख रहे हैं शगुन कुक्स, जहाँ हर रेसिपी बनती है दिल से। और स्पेशली आज की रेसिपी उन लोगों के लिए है जो थोड़ा सा थक चुके हैं दुनिया के शोर से। तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं 2 कप चाय सुकून भरे और सर्दी खांसी के लिए भी रामबाण उपाय। तो सबसे पहले एक बर्तन ले लें, उसमें ऐड कर देंगे पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। देन हम ऐड करेंगे चाय पत्ती इसलिए ऐड करेंगे दोस्तों ताकि थकान धीरे धीरे निकल जाए। देन हम ऐड करेंगे मीठी सौंफ इसलिए ऐड करें ताकि पेट और मन दोनों शांत रखे। उसके बाद ऐड कर देंगे काली मिर्च, थोड़ी सी तीखी मिर्च ताकि जमी हुई सांस खुल जाए। देन हम ऐड करेंगे अजवाइन। कभी कभी शरीर नहीं, अंदर की थकान भारी हो जाती है, अजवाइन उसे भी हल्का कर देगी। साथ में हम ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते। जब सिर भारी भारी लगे तो पुदीना उसे साफ कर देता है। देन हम ऐड करेंगे तुलसी के पत्ते जैसे दादी की दुआ और सर्दी से लड़ते हुए सांसों को आराम देती है। देन हम ऐड करेंगे अदरक, कूट के अदरक को ऐड करेंगे। दोस्तों, ये अदरक वाली चाय मैं तब बनाती हूँ जब गले से ज़्यादा दिल में खराश हो। अब हम ऐड कर देंगे इलायची, थोड़ी सी इलायची जैसे चाय में मुस्कान घुल गई हो। इलायची की खुशबू से दिल थोड़ा सा हल्का हो जाता है दोस्तों। अब हम ऐड करने वाले हैं थोड़ी सी शुगर ताकि चाय के साथ ज़िंदगी में भी थोड़ी सी मिठास घुल जाए दोस्तों। अब दोस्तों हम ऐड करने वाले हैं दालचीनी। थोड़ी सी दालचीनी ऐड करेंगे पिसी हुई। ठंड और थकान दोनों पिघला देती है। जब शरीर ठिठुर रहा हो ठंड से तो दालचीनी उसे थाम लेती है। अच्छे से उबाल आने देंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से घुल जाएं। अगर दोस्तों आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो दिल से स्वागत है आपका इस सुकून भरी रसोई में। अगर आप चाहते हैं ऐसी ही टेस्टी, यमी और सुकून भरी रेसिपीज़ तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जहां हर रेसिपी दिल से बनती है। जब चाय उबलती है दोस्तों तो अंदर की बेचैनी भी पिघलने लगती है। अच्छे से जब सभी चीज़ें घुल गई हों तो अब हम ऐड करेंगे दूध ताकि ये उबलती चाय के साथ मन को भी शांत कर दे। ऐसी कड़क सर्दियों के साथ कड़क चाय पीने का मज़ा ही कुछ और है दोस्तों। तो ज़रूर इस रेसिपी को घर में ट्राई करें, जो दिल दिमाग के साथ साथ हेल्थ का भी ध्यान रखती है। अगर आपके सर में थोड़ा सा दर्द है, गले में खराश है, मन ठीक नहीं है और थोड़ा सा जुकाम है तो इस चाय को ज़रूर ट्राई करें और आप देखेंगे कि आपके मन के शांत को करते करते ये आपकी हेल्थ का भी बहुत अच्छे से ध्यान रखती है। एंड दोस्तों, अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें ताकि ऐसी सुकून भरी रसोई आपको रोज़ देखने को मिलती रहे। जब चाय में हम दूध ऐड करते हैं दोस्तों तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि एकदम से बॉयल आने पे चाय हमारी प्रिपेयर नहीं हुई होगी। कम से कम 10 मिनट के लिए उबाल आने दें ताकि जो चीज़ें हमने ऐड करी हैं वो चाय में अच्छे से अपना गुण दें, ताकि हमारे शरीर के साथ साथ वो हमारे मन को भी शांत कर दें। कम से कम 10 मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉयल करते रहें। और अब हमारी चाय रेडी है सर्व होने के लिए। तो दोस्तों, ऐसी कड़क चाय जो मन के साथ शरीर का भी ध्यान रखे तो इस रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राई करें। मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं दोस्तों कि आपको ये कड़क चाय कैसी लगी और आपके दिल को सुकून पहुंचा या नहीं पहुंचा। एंड दोस्तों,
आज की रेसिपी आपको कितनी पसंद आई मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। और अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी वीडियो आपके पास पहुंचे सबसे पहले। मिलते हैं दोस्तों अगली सुकून भरी रेसिपी में। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक यू।